अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि डोलन्स माइक्रोवेव ओवन को कैसे रिपेयर किया जाता है। तो ये हमारे पास ओवन आया था रिपेयर होने के लिए। तो हमने इसको ओपन किया, उसकी टेस्टिंग की थी और टेस्टिंग के में हमें ये मालूम हुआ कि इसका एक तो ये फ्यूज़ ख़राब था। ये आप देख सकते हैं, ये मुकम्मल तौर पर जल चुका है। दूसरा इसमें हुआ ये था कि जो इसका ये मैग्नेट्रॉन हीट गन है, ये भी फॉल्ट शो कर रहा। इसमें 90% जो फॉल्ट आते हैं वो ये होते हैं कि इसका जो ये बॉडी जो है शॉर्ट हो जाती था। जब हमने इसको टेस्ट किया तो ये देखें, जो इसका टर्मिनल जहाँ पे लगा हुआ था ये यहाँ पे ख़राब हो चुका है। इसकी वजह से यहाँ से करंट जो था इसकी बॉडी में आ रहा था और ये शॉर्ट शो कर रहा था, जिसकी वजह से ये हीट भी नहीं हो रहा था। तो ये देखिए, इसको टेस्ट करने का तरीकाकार ये है कि जब ये इसके साथ लगा हो तो एक टर्मिनल हमने बल्ब का सीरीज़ बल्ब का या फिर मल्टीमीटर का यहाँ पे लगाना और दूसरा इसकी बॉडी के साथ लगाना है। अगर मल्टीमीटर रीडिंग शो करे या फिर सीरीज़ बल्ब चले तो इसका मतलब है कि ये शॉर्ट हो चुका है। अगर अगर ना चले या रीडिंग ना आए तो इसका मतलब है ये ओके है, काम कर रहा है। तो इस केस में हमने किया ये है कि इसको मैग्नेट्रॉन को कम्प्लीटली रिप्लेस करने के बजाय हमने इसके जो टर्मिनल से यहाँ से हमने ये उतारा है, ऊपर से हमने 3 की तार लेकर इस साथ सोल्डरिंग की है और ऊपर स्लीव चढ़ाकर तारें बाहर निकाली हैं। तो आगे हम करेंगे ये कि ये कनेक्टर लेंगे, हम कनेक्टर को हम इसके साथ अटैच करेंगे। कोशिश करें कि इसको मुकम्मल टाइट करें ताकि किसी किस्म का कोई शॉर्ट सर्किट या आग लगने का ख़तरा ना हो, क्योंकि यहाँ पर हाई वोल्टेज होते हैं तो एहतियात ज़रूरी है। तो इसमें यह था कि इसका एक टर्मिनल शॉर्ट था, दूसरा नहीं था। तो हम आगे करेंगे ये कि इसको इसके साथ लगाएंगे और इसको इसके साथ जैसे ये पहले लगा हुआ था लगा देंगे। क्योंकि इसका एक टर्मिनल शॉर्ट था तो हम इसको प्रॉपर इंसुलेशन करेंगे या टेप लगाएंगे। आप इन तारों को डायरेक्ट भी यहाँ पर लगा सकते हैं, लेकिन इस तरीक़ाकार से ये ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। इसका फ्यूज़ रिप्लेस करने और इसको बंद करने के बाद हम इसकी टेस्टिंग करेंगे कि क्या ये हमारा ओवन ठीक हो चुका है। जी, तो मैंने ओवन को 220 वोल्ट की सप्लाई दे दी है और साथ में मैंने इसका क्लैंप मीटर कनेक्ट कर दिया ताकि हम इसके एम्पेयर फाइंड कर सकें, ये कितने एम्पेयर ले रहा है। तो इस पर 30 सेकंड की टाइमिंग सेट करेंगे। जी, तो आप देखें हमारा ओवन चल चुका है और ये इस वक्त तकरीबन 7 और या 8 एम्पेयर ले रहा है, जो बिल्कुल इसकी रेटिंग के मुताबिक जो उसके ऊपर लिखे हुए हैं। तो माशाल्लाह से हमारा ओवन ओके हो चुका है।